पीजे प्रॉपर्टी 07 में आपका स्वागत है। काफ़ी दिनों से आईफोन 16 लेने का मन था, जो फाइनली मुझे मिल गया है। अब मैं इसको अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। फ़ोन आपको पसंद आए तो कमेंट अवश्य करें। थैंक यू। मन सच्चा सोच उच्ची मेहनती भी होवे जेड़ा उस बंदे दी तरक्की फटाफट हुंदी आ फायदे वाली गल दसा कड सारे हल दसा सच दे ते भीड़ सदा घट हुंदी आ हो अज नी जे